ऐसे ऐसे कर रही थी गाड़ी। अब जब मैं पीछे जाके दिखाऊं, फील कर सकते हो ऐसी छू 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 आवाज़ आ रही थी, बदबू आ रही थी। बदबू क्या भाई, जब फ्यूल अच्छे से बर्न ही नहीं होगा तो बदबू तो आएगी आएगी ना। क्योंकि अगर यही चीज़ आप मैकेनिक के पास कराने जाओगे, आपका ECU तक चेंज कर सकता है। मैंने वीडियो देखी है। तो अगर आपके कुछ पैसे बच रहे हैं, मैं आपके लिए बैठा हूँ ना।